भाई शॉटगन मिलना पड़ेगा पहले तो। शॉटगन ढूंढो भाई। नहीं भाई नहीं चाहिए। शॉटगन शॉटगन शॉटगन। नहीं भाई इधर की शॉटगन नहीं है। भाई ये तो पीछे ही पड़ गया भाई। लगता है इसको मारने के लिए मेरे को उठाना पड़ेगा उजी। तो ये बंदा को मैं बोल रहा हूँ मैं शॉटगन ढूंढ रहा हूँ फिर भी मारने चला गया। नहीं भाई ऐसा थोड़ी होता है। मुझे को यहाँ से भागना पड़ेगा शॉटगन ढूंढने के लिए। शॉटगन मिल गया मेरे को। ये दूसरा गन इसलिए रख रहा हूँ कि शायद दूसरा कोई गन उठाए ना। देखता हूँ ये बॉट को मारता हूँ पहले। A few moments later. सो गाइस अब हमको मिल चुकी है शॉटगन्स दोनों। चलते हैं कोचिंग की में। देखते बंदे कहाँ पे मारने की ट्राई करेंगे। जैसे बंदे तो उधर साल आया के स्कार M4 M249 लेके बैठे होंगे। क्या गाइस आपको क्या लगता है कोचिंग की से निकल पाऊँगा वापस जिंदा? वो रहा बंदा, लेकिन मेरे को बंदे को क्लोज इन करना पड़ेगा। शॉटगन से मारना है। ओ भाई तो कोई नेट डाल रहा है इधर। क्या गाइस क्या लगता है आपको? इसके साथ स्कैम करो क्या? वो भाई वो तो बंदा M4 लेकर घूम रहा। अगर वो बंदा दूर से मेरे को देख लिया तो मैं गया। नेट किसने डाला था भाई? ये होता है शॉटगन भाई। 5 minutes later. अब उसको भाई एक लगाना तो गया। ओ भाई शॉटगन चैलेंज बोलते भाई। 1,000 years